हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम खांसी के 10 घरेलू उपचार के बारे में बात करेंगे। सर्दी में खांसी जुकाम किसी को भी हो सकता है। खांसी किसी भी वायरल इन्फेक्शन के कारण हो सकती है। तो आज हम 10 घरेलू उपचार जिसे हम घर में अपने आप कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले है हल्दी। हल्दी खांसी को दूर करने के लिए सबसे अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। सबसे पहले हम आधे कप पानी को उबाल लें। अब इसमें 1 चम्मच हल्दी पाउडर डालें और काली मिर्ची का पाउडर इसमें मिला दें। अब आप इसमें दालचीनी भी मिला सकती है। अब इसे 2 से 3 मिनट के लिए उबालें। उबलने के बाद इसमें 1 चम्मच शहद मिला दें। इसका रोज सेवन करें जब तक कि कंडीशन इम्प्रूव नहीं होती। और भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आप हल्दी की हर्बल टी का सेवन कर सकते हैं। 1 कप पानी में 1-1 चम्मच हल्दी पाउडर और अजवाइन मिला लें। अब इसे तब तक उबालें जब तक कि आधा कप न रह जाए। इसमें थोड़ा सा शहद मिला लें और रोज 2 से 3 बार सेवन करें। खांसी के लिए दूसरा सबसे कारगर उपाय जो हम लोग घर में कर सकते हैं वो है अदरक का। अदरक भी खांसी के इलाज के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है और ये एक आयुर्वेदिक औषधि है। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काटकर उन्हें पीस लें। अब इन्हें 1 कप पानी में डालें, 10 मिनट के लिए उबालें। इस हर्बल सॉल्यूशन को 3 दिन में 3 बार सेवन करें। इससे गले की खराश, नॉन स्टॉप खांसी और नाक ठीक हो जाएगी। और तीसरा जो उपाय है वो है नींबू, लेमन। खांसी के इलाज के लिए नींबू को कई तरह से उपयोग में लाया जा सकता है। नींबू में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो सर्दी, कफ, जुकाम आदि में इन्फेक्शन को रोकता है। 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिलाने से यह काफ़ी ज़्यादा कफ सिरप बन जाता है। इस हेल्दी सिरप को दिन में 2-3 या 4 बार पिए। इस सिरप को थोड़ा और इफ़ेक्टिव बनाने के लिए आप इसमें 1 चुटकी लाल मिर्च भी मिला सकते हैं। और हमारा चौथा जो है, जो खांसी के लिए हम यूज़ कर सकते हैं खांसी ठीक करने के लिए, वो है लहसुन। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल और एंटी माइक्रोबैक्टीरियल कंपोनेंट्स पाए जाते हैं जो कफ को ट्रीट करने के लिए मदद करता है। सबसे पहले 2-3 लहसुन के टुकड़ों को 1 कप पानी में 10 मिनट के लिए उबाल लें। फिर उसमें 1 चम्मच अजवाइन पाउडर डाल लें। इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें और फिर थोड़ा सा शहद डालकर पी लें। आपका थ्रोट पैच खुलेगा और खांसी के लक्षण कम होंगे। गले की खराश भी दूर होगी। जो 5वां है वो है प्याज खांसी के लिए सबसे सरल और घरेलू उपाय है। कटी हुई प्याज के टुकड़ों को स्ट्रॉन्ग वेपर और सूंघने से खांसना या खांसी कम हो जाती है। एक और नुस्खा भी है। आधी चम्मच प्याज के रस में 1 चम्मच शहद मिला दें। अपने गले को शांत रखने के लिए इस सॉल्यूशन को दिन में कम से कम 2 बार लें। और जो छठा है वो है शहद के साथ गर्म दूध, हॉट मिल्क विद हनी। गर्म दूध को शहद के साथ लेने से सूखी खांसी और अत्यधिक कफ के कारण होने वाले सीने में दर्द, चेस्ट पेन से काफ़ी राहत मिलती है। अच्छा रिजल्ट पाने के लिए इसे रात को सोने से या तो जब हम रात को देर से सोते हैं तब, या फिर सोने से पहले सेवन करें और सो जाएं। हमारा 7वां जो है, जो खांसी में हमें राहत देता है, वो है लाल मिर्च। खांसी के कारण होने वाली चेस्ट पेन को कम करने में लाल मिर्च बहुत मदद करती है। ये स्टिमुलेटिंग होती है और शरीर को गर्म रखती है। हमारा 8वां है कैरेट जूस, गाजर का रस। गाजर के रस में कई तरह के विटामिन और न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो खांसी के लक्षणों को कम करते हैं। 4-5 फ्रेश गाजर को लें, इसका जूस तैयार करें और ऊपर से फिल्टर वाटर मिलाएं। इसको थोड़ा सा डिल्यूट कर लें। इसमें स्वादानुसार शहद मिलाएं और इसका सेवन करें। आप देखेंगे कि कुछ टाइम के बाद खांसी ठीक हो जाएगी। अंगूर में ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो कफ
निशारक की तरह काम करते हैं। यह हमारे रेसिप्रोटेटरी सिस्टम में बलगम को बाहर निकालते हैं। जितना जल्दी आप बलगम से छुटकारा पाएंगे उतनी जल्दी आपकी खांसी अच्छी हो जाएगी। और हमारा 10वां जो है वो है एलमंड, बादाम। बादाम में बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है जो कि कफ के लक्षणों को कम करती है। 8 से 10 बादाम को पानी में भिगो लें और इसका पेस्ट बनाकर इसके ऊपर मक्खन डाल दें। इसे दिन में 2-3 बार सेवन करें, इससे भी आपकी खांसी काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी। तो ये थे मेरे खांसी ख़त्म करने के कुछ घरेलू उपाय। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो को आप अच्छे से देख पाएं। थैंक यू।